वेरी गुड। सांस लीजिए जोर से, छोड़िए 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 छोड़िए, वेरी गुड। नीचे करें। सांस लीजिए, छोड़िए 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 छोड़िए, वेरी गुड। थोड़ा मेरे तरफ टर्न हो जाइए ऐसे, वेरी गुड। ये वाला पैर को स्ट्रेट बेंड करके मेरे तरफ करिए, नीचे वाला पैर को स्ट्रेट रखिए। अब आपकी जो स्पाइन का जो जहाँ पे कंप्रेशन है उसको हम डिकम्प्रेस करेंगे, विल लूज द कंप्रेशन, ठीक है। बस स्पाइन लाइक दैट हम क्या करेंगे, ये जो आपका सेगमेंट है, ये जो आपका सेगमेंट है, जैसे यहाँ पे आपका नर्व दबा हुआ है, हम क्या करेंगे इसको ऐसे, ये जो है इसका जो कंप्रेशन लेवल बढ़ रहा है, इसे करने से आपका कंप्रेशन हो रहा है, सामने झुकने से आप कंप्रेशन हो रहा है, पीछे का डिस्क सटक रहा है पीछे की तरफ। हम अब क्या करेंगे, इसको डिकम्प्रेस करेंगे, ठीक है, बाय मैनुअल। इसको करने से इसको रिलीज हो जाएगा, ये वाला नर्व आपका खुल जाएगा। फिर आपका धीरे धीरे वो जो टान पड़ रहा है, जो भी दर्द आता है, वो धीरे धीरे पड़ा चला जाएगा, और उसका आपका जो मसल्स का हेल्थ भी बढ़ेगा। हीलिंग कैसे स्टार्ट होता है, बॉडी हील इट सेल्फ, बॉडी धीरे धीरे हिल कर जाता है अगर उसकी पोजीशन भी उसको करते हैं तो। नॉर्मल पोजीशन में आपको आना पड़ेगा। फिर जैसे बोन्स जब टूटता है कैसा होता है, बोन्स को हम लाइन पे लाते हैं, वो खुद ब खुद वो हील करता है। फ्रैक्चर हम कैसे करते हैं, फ्रैक्चर को हील कैसे करते हैं, हम नेल्स लगा देते हैं, बट फ्रैक्चर को तो मतलब सीमेंट तो नहीं लगाते वहाँ पे, हम लाइन पे लाते हैं उसको। और क्या करते हैं, बोन हिल कर जाता है, वो जो जहाँ पे टूटता है वो धीरे धीरे खुद ही हिल कर जाता है कैल्सिफाइड होके। ये भी ऐसा है, हम अगर इसको सही पोजीशन पे लाते हैं, इसको डिकम्प्रेस करते हैं, इसको लूज करते हैं, तो मसल एंड नर्व का जो हीलिंग जो ऑटोमेटिकली होने लगता है। सो वो सबसे इम्पोर्टेंट है। ये रूट का ट्रीटमेंट है, रूट को हम नहीं ट्रीटमेंट करेंगे तो ऊपर ऊपर से नहीं हो पाएगा, ठीक है। सो हम इसको ओपन करेंगे अभी आपका। इसमें पेन तो नहीं आएगा? कुछ पेन नहीं होगा। अब हाथ को ऐसे, इसको ऐसे पकड़ लीजिए, एकदम ढीला छोड़ना है आपको, एकदम रिलैक्स छोड़ना है, सांस लेना है। अब L4 L5 L5 S1 सेक्शन को हम डिकम्प्रेस करेंगे, अभी ओपन करेंगे इसको। सांस लीजिए, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, वेरी गुड। सांस लीजिए, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, वेरी गुड। सांस लीजिए, छोड़िए छोड़िए, वेरी गुड। सांस लीजिए, छोड़िए, वेरी गुड। लीजिए, छोड़िए, वेरी गुड। आप उल्टा होके सो जाइए उस साइड में, सेम पोस्चर। साथ से इसको पकड़िए, ठीक है। सांस लीजिए, छोड़िए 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 छोड़िए, वेरी गुड। सांस लीजिए, छोड़िए, वेरी गुड। सांस लीजिए, छोड़िए, वन मोर। लीजिए, छोड़िए, वेरी गुड। सांस लीजिए, छोड़िए, वन मोर। छोड़िए छोड़िए, वन मोर, छोड़िए, वेरी गुड। आपको सीधा हो जाना है, दोनों पैर को सीधा कर लीजिए। 10 सेकंड का रेस्ट है, थोड़ा डीप ब्रीदिंग करिए, अलाइनमेंट करिए, एकदम नॉर्मल पूरा फ्री करिए बॉडी को, और डीप ब्रीथ करिए, वेरी गुड। वेरी गुड। नाउ मिड स्पाइन को हम कनेक्ट करेंगे। ढीला छोड़िएगा, ब्रीद इन करिए, ना ब्रीद आउट, आउट, वेरी गुड। वन मोर, ब्रीद इन, ना ब्रीद आउट, वन मोर, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, वन मोर, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, वन मोर, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, वेरी गुड। नीचे करिए हाथ।
नाउ कमिंग टू द नेक जॉइंट, गर्दन का मैंने बोला था आपका गर्दन को भी हम उसको भी करेक्ट करेंगे।